तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका विजय मेडिकल्स में। आज मैं आपको बोरोजेटिक्स सिरप के बारे में बताने वाला हूं, जो कि टर्बुटालाइन सल्फेट एंड ब्रोमोहेक्सिन HCl गुएफेंसिन एंड मिथोल सिरप डॉक्टर रेड्डी कंपनी की ओरिजिनल बहुत ही शानदार रिजल्ट वाली कप सिरप है। देख सकते हो, कोई सी भी खांसी हो केवल 2 दिन के अंदर आपको रिजल्ट मिल जाएगा। 156 MRP है। अगर आप हमारे यहाँ से लेते हो 10% डिस्काउंट के साथ ये प्रोडक्ट आपको मिल जाएगा और शानदार रिजल्ट है। देख सकते हो, 10 साल से ऊपर इसे कोई भी यूज़ कर सकता है आसानी से, कोई साइड इफेक्ट होने वाला नहीं है। बहुत ही जानी मानी कंपनी 100 ml की, देख सकते हो, फॉर वेट कफ एक्सपेक्टोरेंट। देख सकते हो डॉक्टर रेड्डी का लोगो वगैरह सब कुछ बताया गया। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ऑन करता है कि हम कोई भी नई वीडियो डालें तो सबसे पहले आपको देखने का मौका मिले। होम डिलीवरी अवेलेबल है पूरे ऑल ओवर इंडिया के अंदर, बट उसके लिए टर्म्स एंड कंडीशन है। सिटी हो या विलेज, सब पे होम डिलीवरी हो जाएगी, पर टर्म्स एंड कंडीशन है। मेल करके आप कांटेक्ट कर सकते हो।